पता है गाइस, यदि आप अपने घर के अंदर की सकारात्मक या नकारात्मक ऊर्जा को जानना चाहते हैं तो बिल्ली आपके लिए एक सुगम मार्ग है, क्योंकि बिल्लियाँ इतनी सामर्थ्यवान होती हैं कि वो चीज़ देख सकती हैं जो हम और आप नहीं देख सकते। बिल्ली यदि आपके घर में जा रही है, कुछ अलग तरह की गतिविधि कर रही है, उसकी एक्टिविटी से आपको पता चलेगा। चीखना, चिल्लाना या एक रोने की जैसी आवाज़ आना, ये एक नकारात्मक ऊर्जा का होना होता है। यदि बिल्ली आपके घर में नहीं आती है या एक अन्य का टुकड़ा भी आपके यहाँ से नहीं खाती या नहीं ले जाती, तो ये नकारात्मक ऊर्जाओं का होना हो सकता है। तो बिल्ली इस काम में बहुत ही सुगम और सरल पाई जाती है।